एक ऐसी देवी जो मृत्यु को भी चुनौती देती है। माँ काली के 4 रूप, हर रूप में एक रहस्य, हर रहस्य में एक शक्ति। पहला रूप दक्षिणा काली, जो राक्षसों को उनके कर्मों की सजा देती है। दूसरा रूप श्मशान काली, जहां मृत्यु भी डरती है प्रवेश करने से। तीसरा रूप भद्रकाली, जो युद्ध के मैदान में देवताओं की रक्षक बनी। और चौथा रूप महाकाली, जिनकी एक दृष्टि से समय भी नतमस्तक